हाय स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल। आज का इस वीडियो में हम सीखेंगे सॉल्व्ड क्वेश्चंस ऑन प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन्स। ऑलरेडी हमारा जो प्रीवियस वीडियो में इस चैप्टर का ऑल द कॉन्सेप्ट्स वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी। अभी इसमें जो लास्ट एग्जामिनेशंस में जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीटेडली क्वेश्चंस आ रहे, वी आर गोइंग टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम्स व्हिच इज वेरी मच यूजफुल टू योर करियर एज वेल एज योर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। लगे रहिए, पूरा वीडियो चेक कीजिए, आपको बढ़िया इंफॉर्मेशन मिलेगा। थैंक यू। लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। अभी चलेंगे प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। व्हाट आर द प्रॉब्लम्स प्रोवाइडेड इन द एग्जामिनेशन। आपको दिया गया ये ट्रेन रनिंग एट द स्पीड ऑफ 60 किलोमीटर पर आवर क्रॉसेस ए पोल इन 9 सेकंड्स। यानी एक ट्रेन आपको जा रहा है जो 60 किलोमीटर पर स्पीड से, यानी इसका स्पीड है 60 kmph। और ये क्रॉस किया था जो इसका ये है दैट इज 9 सेकंड्स, यानी टाइम कितना है 9 सेकंड्स। इसमें चेक कर लीजिए व्हाट आंसर्स गिवन इन द मीटर्स, यानी यू हैव गिवन द स्पीड इन ए कॉन्सेप्ट ऑफ किलोमीटर पर आवर। यानी आपको पहले क्या करना है कि इट शुड बी रूटेड थ्रू एज ए कन्वर्शन फॉर मीटर्स पर सेकंड। अपना स्पीड को आपको कन्वर्ट करना चाहिए मीटर्स पर सेकंड में। हाउ टू कन्वर्ट ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड इन कॉन्सेप्ट। इट इज शुड बी मल्टीप्लाइड विथ 5/18। that means what you have got, it is 50 divided by 3. it is converted here from kilometer per hour to meters per second। आपको चाहिए लेंथ। लेंथ इज इक्वल टू ऑलरेडी we have discussed स्पीड इनटू टाइम। आपका जो स्पीड ऑलरेडी है व्हाट वी हैव गॉट, दिस इज स्पीड, इट इज 50/3 वी हैव ऑलरेडी गेट। आपको चाहिए क्या पूछ रहा है, व्हाट इज द लेंथ ऑफ द ट्रेन। देन लेंथ इज स्पीड इनटू टाइम। व्हाट स्पीड वी हैव गॉट 50/3 इनटू टाइम। व्हाट इज द क्वेश्चन, इट इज 9 seconds it is given। 9 it is 3 into 3 it is 150। 150 मीटर इज द आंसर। दिस इज डी इज द आंसर। आपको इस हर प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन हम इस वीडियो में लास्ट में दिया, आप एक बार चेक कर सकते हैं। आप वीडियो स्टॉप करके विल गो टू द सेकंड क्वेश्चन। अब तक आपको इस पेपर में आपको अच्छा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। वी आर गोइंग टू प्रोवाइड द बेस्ट इन्फॉर्मेशन इन आवर कमिंग वीडियोस। अपार्ट फ्रॉम दिस वीडियो आपको हर कॉन्सेप्ट, हर प्रियरिटी का आपको हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। अगर सेकंड क्वेश्चन इज द ट्रेन इज 125 किलोमीटर लॉन्ग, 125 मीटर लॉन्ग, पासेस ए मैन रनिंग एट 5 किलोमीटर पर आवर इन द सेम डायरेक्शन। आप देखिए इस सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, यानी दिस ट्रेन इज गोइंग इन दिस डायरेक्शन। अब ये जो पर्सन इज वॉकिंग आल्सो इन द सेम डायरेक्शन, यानी ये दोनों का डायरेक्शन एक ही है। और द ट्रेन इन विच द ट्रेन इज गोइंग इन 10 seconds। द स्पीड ऑफ द ट्रेन इज, यानी ये ट्रेन 125 मीटर लंबा ट्रेन एक आदमी को जो वॉकिंग कर रहा है 5 किलोमीटर पर आवर स्पीड से इन द सेम डायरेक्शन से जा रहा है, तो ये क्रॉस करेगा वो आदमी को 10 सेकंड से। व्हाट इज द स्पीड, यानी उसका गति, इसको आज हम बताएंगे। हाउ टू गो दिस आंसर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस स्पीड। स्पीड इज, आपको रिलेटिव स्पीड हमको कैसे करेंगे। दिस इज 125 मीटर दिया है, 125 इज द लेंथ डिवाइडेड बाय इज द टाइम ऑलरेडी गिवन, यस टी इज 10 seconds। 10 seconds, 125 by 10 is 25/2 is the meters per second, because this is distance in meter and this is in second, that's why it is told as meter per second। this is the 25/2 meters per second speed। अभी करेंगे, अगर समझो कि आपको हमको आंसर किसमें दिया है, व्हाट इज द फैक्टर, इट इज गिवन एज किलोमीटर पर आवर। सब जगह किलोमीटर पर आवर में है। देन व्हाट वी हैव डन, इट इज इन मीटर्स पर सेकंड। व्हाट शुड वी डू, आपको इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में। इसको किलोमीटर में आवर में कन्वर्ट करना है तो कन्वर्शन, हाउ टू कन्वर्ट, कन्वर्शन इज आपको दिस इज 25/2। आप ऑलरेडी आपको समझो कि इंटू 18/5, बिकॉज आपको समझो कि मीटर से
किलोमीटर पर करना है तो आपको इट शुड बी 18/5। अगर समझो किलोमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना है तो इट इज 5/18, क्योंकि दिस इज वाइस वर्सा, इसका जो वाइस वर्सा यानी ये होगा, यानी अभी हम कन्वर्ट कर रहे हैं फ्रॉम मीटर्स पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में, इसीलिए यू हैव मल्टीप्लाइड विथ 18/5, इट इज एज 45 किलोमीटर पर आवर। ये आ जाएगा कन्वर्ट करने के बाद आपका ये। और अभी आपको इसमें दिया था दिस इज 5 किलोमीटर पर आवर ऑफ द पर्सन, यानी ये तो आपको एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, यानी इस इज क्रॉसिंग दिस वन। आपको कैसा बोला था, ऑलवेज व्हेन बोथ आर क्रॉसिंग बोथ शुड बी एडेड, यानी जो लेंथ ऑफ द ट्रेन एज वेल एज द स्पीड ऑफ द ट्रेन एज वेल एज द स्पीड ऑफ द पर्सन आल्सो टू बी एडेड, यानी आपको क्या होगा, इट इज x माइनस वाई, यानी इसका जो डिफरेंशियल लेना चाहिए, व्हाट विल हैपन, द रिलेटिव स्पीड विल बी x माइनस 5। x क्या समझा था, x इज नथिंग बट स्पीड ऑफ द ट्रेन, दिस इज एज्यूम्ड एज स्पीड ऑफ द ट्रेन। आपको what will be the final answer, that is x minus 5 is equal to already you have got 45 kilometers per hour, that is x minus 5 is equal to 45 and x is equal to 45 plus 5 is equal to 50. This is the 50 kilometer per hour. The answer is nothing but B. We will move to the next topic. Next question. This is the length of the bridge with a train 130 meters long and traveling at a speed of 40 kmph crosses in 30 seconds. यानी एक ट्रेन जा रहा था, पूरा उसका लेंथ ऑफ द ब्रिज उसका होगा, क्रॉस कर रहा था 130 मीटर का, और वो 45 किलोमीटर स्पीड से वो जा रहा था, इसको क्रॉस किया था, यानी ब्रिज को क्रॉस किया था 30 सेकंड्स में। देन व्हाट द क्वेश्चन इज बीन आस्क्ड, crosses is second, which is the train and traveling at the speed of this one, what is the length of the train, यानी ट्रेन का लेंथ कितना हो सकता है, इट इज द क्वेश्चन। आपको इसका आंसर बताएंगे। हमारा स्पीड होगा दिया था 45 kmph, आपको इसको कन्वर्शन फैक्टर आपको बताया था ऑलरेडी 45 इंटू कर डिस्टेंस स्क्रीन, इसको मीटर्स पर सेकंड में चेंज करेंगे। व्हाट टू डू, इट शुड बी मल्टीप्लाइड विथ 5/18, देन इट इज कन्वर्टेड एज 25/2 मीटर पर सेकंड। आपको टाइम दिया था, टाइम इज ऑलरेडी गिवन एज 30 सेकंड्स। अगर समझो लेंथ ऑफ द ट्रेन इधर पे नहीं है, यानी लेंथ ऑफ द ट्रेन यू एज्यूम एज x यानी एज्यूम कीजिए, देन आपको ये ब्रिज को क्रॉस कर रहा है, यानी ये ट्रेन इज क्रॉसिंग द ब्रिज, यानी देन व्हाट टू डू, द बोट शुड बी एडेड। व्हाट होगा, आपको x ऑलरेडी उसका डिस्टेंस ऑफ द ट्रेन, इट शुड बी एडेड विद द लेंथ ऑफ द ब्रिज, यानी इट इज 130, दिस इज द टोटल लेंथ। देन आपको होगा इसका कन्वर्शन फैक्टर, टोटल डिस्टेंस कितना हो गया 130 प्लस x डिवाइडेड बाय 30, यानी दिस इज डिस्टेंस बाय टाइम इज इक्वल टू ऑलरेडी व्हाट यू हैव अराइव्ड 25/2, दिस इज द स्पीड ऑलरेडी यू हैव अराइव्ड, दिस इज इक्वल टू 25/2। क्या इसको एक बार सॉल्व करने से क्या होगा, आपको 2 इंटू 130 प्लस x इक्वल टू 750, फाइनली x इज इक्वल टू 245 मीटर। दिस आंसर इज दिस वन, दिस द लेंथ ऑफ द ट्रेन आपका होगा 245 मीटर। अभी चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगर समझो दो ट्रेन
in the problem it is given as crossing in the opposite directions, crossing a man standing on the platform in 20 seconds, 7 seconds and 17 seconds respectively, and they cross each other in 23 seconds. The ratio of their speeds, यानी अगर दो ट्रेन opposite direction में आ रहा है, ये man standing on the platform, यानी एक person जो ये train this is crossing in this direction, one train is crossing in this direction, one platform is there, in that a person is standing there, ये ट्रेन क्रॉस किया था इसको 20 सेकंड 7 से और ये ट्रेन क्रॉस किया था 17 सेकंड से, and they cross each other in 23 seconds. The ratio of their speed कितना हो सकता है? This is the question it is proven, यानी इस चार रेशियो में क्या हो सकता है? This is the one of the typical questions. हम इसका कैसा आंसर करेंगे? First of all, let us speed, दोनों को let us the speed of two train x meters per second and second train 5 meters per second. We have assumed like this. The length of the train क्या होगा? अभी length of का train कितना होगा? क्योंकि ऑलरेडी जब x दिया है ये 27x होगा, क्योंकि it is speed into this one. वैसे ही तो second of the length of the second train, that is also 17 to y. Why? Because 17 given in this problem and y is the assumption from us. Then क्या होगा इसका फॉर्मूला? 27x plus 17y. ये दोनों को ऐड करना है. Why? Because they are moving in the opposite direction. Divided by x plus y. यानी इसका जो रिलेटिव स्पीड होगा x plus y is equal to 23. Because ये दोनों क्रॉस कर रहा है 23 सेकंड्स का हिसाब से, ये दोनों अपना ट्रेन से क्रॉस कर रहा है. आपको होगा जो इट इज 4x इज इक्वल टू 6y आएगा. ये फॉर फार्मूला को आपको सॉल्व करने से ये आ जाएगा 4x इक्वल टू 6y, दैट इज नथिंग बट x by y इज इक्वल टू 3/2, दैट इज नथिंग बट 3:2. Sorry, nothing but 3:2. This is the answer for this question. Next, we move to the next question. The train passes a station platform in 36 seconds and a man standing on the platform in 20 seconds. If the speed of the train is 54 km per hour, what is the length of the platform? इसमें देख लीजिए, this is given in kilometers per hour, but the answers are given in the meters per second. What we have to do? We have to convert from the kilometer per hour to meters per second. This is the first thing we have to do. First of all, हम speed calculate करेंगे. Speed is what you have given. It is as in this question speed is given as 54 km per hour and it is multiplied by 54 into 5/18, plus we are converting into meters per second. It is, you will get as 15 meters per second. Length of the train is, how you will get length of the train? Is equal to, इधर पे क्या था 20 seconds is the time, यानी टाइम इधर पे 20 seconds और दूसरा दिया था what you have got, this is the speed, यानी speed into time is the length, यानी what होगा आपको 15 into 20. This is 300 meters length of the train.
लेंथ ऑफ द ट्रेन। अभी समझो कि हमको व्हाट इज द क्वेश्चन इट इज गिवन, आपको ये प्लेटफॉर्म का लेंथ पूछ रहे हैं, व्हाट इज द लेंथ ऑफ द प्लेटफॉर्म। यू डिडंट नो लेंथ ऑफ द प्लेटफॉर्म, लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म आप एज्यूम कीजिए एज x, एज्यूम कीजिए क्या हो सकता है, देन द फार्मूला बिकम्स इट इज क्रॉसिंग द प्लेटफॉर्म, इसका टोटल लेंथ होगा x प्लस 300, दिस इज द टोटल लेंथ, total length of the train we can assume as total length is x plus 300, that is इसका फार्मूला होगा total length divided by what we have given 36, what given here 36 seconds में ये प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रहा है, यानी इधर पे टाइम दिया था 36 seconds, यानी डिवाइडेड बाय 36 इज इक्वल टू कितने में हो रहा है, इट इज नथिंग बट 15। किधर से आता है 15 हमारा, फाइंड आउट हियर स्पीड एज 15, देन क्या होगा इसका फार्मूला का जो सॉल्व करने से x प्लस 300 इज इक्वल टू 540, फाइनली x इज इक्वल टू 540 माइनस 300 इज इक्वल टू 240, दिस इज द 240 मीटर, आंसर इज B। कमिंग टू द next question, a train passing a station platform in 36 seconds and the man standing on the platform in 20 seconds. If the speed of the train is 54 kilometers per second, what is the length of the train? इसमें क्या था already we have discussed. टेक टू क्रॉस ए प्लेटफॉर्म ऑफ 650 मीटर्स लेंथ, यानी एक ट्रेन ऑफ 240 मीटर का एक ट्रेन जा रहा था, इधर पे एक प्लेटफॉर्म है रेलवे प्लेटफॉर्म विच इज हैविंग ए लेंथ ऑफ 650 मीटर, इसको ये क्रॉस करने के लिए टाइम लिया था t इज 24 पर सेकंड, हाउ लॉन्ग इट विल टेक टू पास, यानी इसको कितना टाइम लगेगा ये क्रॉस करने के लिए, यानी ये प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने के लिए कितना टाइम लगेगा ये पूछ रहा है, ये प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने के लिए, यानी ये क्रॉस करके इधर पे जाने के लिए व्हाट इज द टाइम ड्यूरेशन। इसमें एक्सप्लेनेशन में कैसे चलेंगे, डी स्पीड को आप कैसा करेंगे, स्पीड इज नथिंग बट डिस्टेंस बाय टाइम, यानी डी डिवाइडेड बाय टाइम। आपको डिस्टेंस कितना दिया था, ट्रेन 240 मीटर डिवाइडेड बाय टाइम इज what given, it is 24 seconds, 24, इसका स्पीड हो गया 10 मीटर पर सेकंड। अगर समझो कि आपको टाइम चाहिए किसका, प्लेटफॉर्म क्रॉस करने के लिए, यानी प्लेटफॉर्म क्रॉस करना है तो क्या करना चाहिए आपको, ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड इन कॉन्सेप्ट्स, इट शुड बी एडेड, यानी दोनों को ऐड करना चाहिए, यानी 240 प्लस 650, इस वन ये क्रॉस किया था 10 मीटर स्पीड में, 10 किलोमीटर सॉरी मीटर्स पर सेकंड में, क्या हो गया इसका 890 डिवाइडेड बाय 10, दिस इज 89 मीटर पर सेकंड, आंसर इज दिस वन। अभी चलेंगे दूसरा प्रॉब्लम में। Though two trains are moving in the opposite directions at the speed of 60 kmph and 90 kmph, their lengths are 1.1 km and 0.9 km respectively. The time taken by the slower train to cross the fast train in seconds. यानी अगर समझो कि दो ट्रेन ऑपोजिट डायरेक्शन में गुजरा है, दिस इज वन ट्रेन एंड दिस इज द सेकंड ट्रेन, इसका स्पीड होगा 60 kmph,
इसका ट्रेन है 90 kmph और इसका लेंथ ऑफ द ट्रेन, ये ट्रेन का लेंथ है, सॉरी 1.1 km, इसका लेंथ है 0.9 km। द टाइम टेकन बाय द स्लोअर ट्रेन, यानी दोनों में स्लोअर ट्रेन कौन है इसमें, दिस वन, क्योंकि ये 60 किलोमीटर से भाग रहा है, ये 90 किलोमीटर स्पीड से भाग रहा है। द टाइम टेकन बाय द स्लोअर ट्रेन टू क्रॉस द फास्टर ट्रेन, यानी ये ट्रेन सेकंड ट्रेन को क्रॉस करने के लिए व्हाट इज द टाइम करके, दिस इज द क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन, देन ओनली वी विल गो फॉर द आंसर। अभी समझो कि एक्सप्लेनेशन रिलेटिव हमको क्या करना चाहिए, अभी भी दो स्पीड्स आ रहा है, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कैलकुलेट द रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड का फार्मूला क्या कर सकता है, दोनों ऑपोजिट में जा रहा है तो टोटल स्पीड शुड बी एडेड, यानी 60 प्लस 90 इज इक्वल टू 150। व्हाट इज द यूनिट, दिस km per hour। एट द सेम टाइम ये कितना डिस्टेंस कवर कर जाता है, व्हाट इज द डिस्टेंस कवर्ड बाय बोथ ट्रेन्स। फर्स्ट ट्रेन का कितना है स्पीड, सॉरी इट इज लेंथ, इट इज 1.1 किलोमीटर, यानी 1.1 प्लस सेकंड ट्रेन लेंथ इज 0.9, टोटल कितना हो गया 2 किलोमीटर। 2 किलोमीटर का लेंथ ये 150 किलोमीटर से पार कर रहा है। इसका व्हाट इज द रिक्वायर्ड टाइम, अभी हमको चाहिए टाइम। टाइम को क्या है, व्हाट इज द फार्मूला, फर्स्ट ऑफ ऑल स्पीड इज नथिंग बट डिस्टेंस बाय टाइम। इफ यू रिक्वायर टाइम व्हाट शुड बी डन, डिस्टेंस बाय स्पीड इज द per time, this is the distance by speed। what is the distance so calculated, is 2 kilometer, that is nothing but 2000 meter। इसको हम कन्वर्ट करेंगे मीटर्स में, इट इज 2000 मीटर, बिकॉज 1 किलोमीटर इज इक्वल टू 1000 मीटर, डिवाइडेड बाय 150 kmph को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, इट इज ऑल्सो 150 इंटू 5/18, क्योंकि वी आर कन्वर्टिंग इट टू मीटर्स पर आवर। सॉरी इक्वल टू इट इज 2000 इंटू 3/125, आंसर इज 48 seconds। This is the answer। Finally, we'll move to the next question। The two trains are equivalent or running on parallel lines, यानी this is the one track and this is the second track। one train is moving in this direction and second train is also in the same direction, यानी दोनों ट्रेन एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, यानी ये ट्रेन भी इधर पे जा रहा है, ये ट्रेन भी इधर की भी जा रहा है। दिस इज T1 एंड दिस इज T2। द फास्टर ट्रेन, यानी फर्स्ट वाला ये जो बोल रहा है 46 kmph से जा रहा है, सेकंड ट्रेन इज 36 kmph। इसमें जो क्वेश्चन एज पर क्वेश्चन, द फास्टर ट्रेन पासेस द स्लो ट्रेन इन 36 सेकंड, यानी ये जो 46 किलोमीटर पर आवर जो भी ट्रेन जा रहा है इसको क्रॉस कर रहा है विद इन 36 सेकंड। व्हाट इज द लेंथ ऑफ ईच ट्रेन, यानी दोनों ट्रेन का लेंथ इक्वलेंट जो बोला था, यानी दोनों का ट्रेन का लेंथ इक्वली होगा। इस हिसाब से हाउ टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, इसको पहले हम करेंगे कि व्हाट इज द लेंथ ऑफ एज्यूम, यानी एज्यूम करेंगे हम हर एक ट्रेन का, ईच ट्रेन का लेंथ इज x मीटर। अब क्या होगा, दोनों दूसरा ट्रेन का लेंथ भी L1 इज x एंड L2, यानी दूसरा ट्रेन का लेंथ वो भी x मीटर। ये जो डिस्टेंस कवर किया गया, कितना डिस्टेंस कवर होगा, यानी ये दोनों x प्लस x इज इक्वल टू 2x होगा। आपको रिलेटिव स्पीड, आपको क्या करना है, रिलेटिव स्पीड कैलकुलेट करना है। रिलेटिव स्पीड इज नथिंग बट, आपको पहला ट्रेन कितना है 46 किलोमीटर पर आवर, सेकंड ट्रेन इज 36 किलोमीटर पर आवर। क्योंकि इनको रिलेटिव स्पीड कैलकुलेट करने से पहले आपको दिमाग में रखना है कि दोनों एक ही डायरेक्शन से जा रहे हैं। व्हेन दे आर मूविंग इन द सेम डायरेक्शन, व्हाट शुड वी हैव टू डू, वी हैव टू गो फॉर द डिफरेंस ऑफ द रिलेटिव स्पीड्स, दैट मीन्स 46 minus 36। It is the relative speed is 10 km
टी है। इसको आप कन्वर्ट कर लीजिए इसमें मीटर्स पर सेकंड में। व्हाट इट विल हैपन, 10 इंटू 5/18 इट इज नथिंग बट 25/9, 25/9 seconds. This is seconds. Then what should you do? यदि 2x plus इसमें जो स्लोअर ट्रेन दिया था, स्लोअर ट्रेन का दिया, स्लोअर वाला 36 सेकंड। देन उसका टोटल होगा, टोटल डिस्टेंस इज 2x डिवाइडेड बाय 36, यानी जितना टोटल लेंथ है इसका जो फर्स्ट ट्रेन का टाइम यानी डिस्टेंस बाय टाइम, यानी 2x/36 इज इक्वल टू क्या होगा इसका, इट इज इक्वल टू 25/9, बिकॉज आपको रिलेटिव स्पीड निकाला था 25/9। क्या होगा इसका, व्हेन यू सॉल्व दिस प्रॉब्लम x इज इक्वल टू 50 मीटर्स, यानी आपका जो x, व्हाट इज द assumption, x इज लेंथ ऑफ द ट्रेन इक्वल टू 50 मीटर, उसको आ जाएगा। दिस इज द, ये इज द आंसर। थैंक यू फॉर वाचिंग। आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा। आप कुछ भी डाउट है प्लीज़ कमेंट, विल प्रोवाइड द बेस्ट इन्फॉर्मेशन। ऐसे ही धमाकेदार वीडियोस हम नेक्स्ट वीडियोस में आते रहेंगे। इसका जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और ऑल द रिलेटेड नोटिस एवरीथिंग आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में, यानी हर क्वेश्चन का आपको जो एक्सप्लेनेशन आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में आपको दिया हुआ है, यू कैन चेक आउट सो दैट यू हैव ए बेटर आइडिया। आपको सब कुछ पसंद आया होगा। थैंक यू। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर ऑल, हैव ए नाइस डे।